जी पास ब्रांड नेम है, 2 साल इसकी आपको गारंटी दी जाएगी। अगर ख़राब हो जाए तो आपको ये बना के देंगे। अच्छा, डेकोरेशन इसकी काफ़ी मज़े की है, डेकोरेशन भी है और हीटिंग भी है। अगर इसकी बात की जाए हीटिंग की, तो व्यूवर यकीन करो इतनी गर्म हवा दे रहे हैं, मेरा अंदाज़ा है कि ये 5 मिनट में आपका कमरा मुकम्मल गर्म कर देंगे। खर्चा कम है, फुल ऑटोमेटिक है, रिमोट कंट्रोल है, आपके सामने है, एसी की तरह दिखता है और इसी की तरह काम भी करेगा। मतलब कि रूम जब बराबर हो जाएगा टेम्परेचर तो ये ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा। जब रूम दोबारा ठंडा हो जाएगा तो दोबारा ये ऑटोमेटिकली एसी की तरह ऑन हो जाएगा। इसमें आपको 2 कलर मिलेंगे, ब्लैक कलर, वाइट कलर। इसको आप दीवार पे भी लगा सकते हैं ऐसे एसी की तरह, और इसके साथ अपना स्टैंड है जो आपको ये शो कर रहा है। खर्चा कम, 2 साल वारंटी वाला जी पास ब्रांड है, जो कि दुबई का ब्रांड है। डिलीवरी आपको ऑल पाकिस्तान मिलेगी। व्हाट्सअप नंबर मैं आपको बताता चलूँ। व्हाट्सअप नंबर है 0303 85 80081। अगर कोई आप पे आना चाहे तो अल-फतेह कराकरी एंड इलेक्ट्रॉनिक्स, रॉयल शॉपिंग प्लाजा, ब्लॉक बी, कारखानो बाजार, पेशावर।